हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। एंड सोचो जरा, प्रभास जो पिछले कुछ सालों से सिर्फ लार्जर देन लाइफ, हैवी बजट और सीरियस स्वैग के साथ स्क्रीन पे आ रहे थे, अचानक ट्राई करते हैं कॉमेडी प्लस हॉरर प्लस फैंटेसी में जंप मार के। साउंड एक्साइटिंग, राइट? बट सवाल सिंपल है, आइडिया एक्साइटिंग होना और एग्जीक्यूशन एक्साइटिंग होना दोनों ही अलग चीजें होती हैं। एंड एग्जैक्टली यहीं से द राजा साहब का गेम स्टार्ट होता है। सो जब एक सुपरस्टार हॉरर कॉमेडी ट्राई करता है तो या तो हिस्ट्री बनती है या सिर्फ एक्सपेक्टेशंस का भूत लोगों के सर पर चढ़ के नाचने लगता है। सो क्या द राजा साहब हिस्ट्री बना पाती है या एक्सपेक्टेशंस ही इसे खा जाता है? चलिए बिना स्पॉइलर सीधा पॉइंट पे आते हैं। तो फिल्म की कहानी रिवॉल्व करती है राजा उर्फ राजू के अराउंड, जो अपने अल्जाइमर से सफर कर रही दादी गंगम्मा के साथ रहता है। दादी एक ही बात नहीं भूलती, अपने हस्बैंड कनक राजू को। राजू अपने ग्रैंडफादर की तलाश में हैदराबाद पहुंचता है और यहीं से कहानी एक हॉन्टेड पैलेस, पुराने राज, ग्रीड, रिवेंज और सुपर नेचुरल टेरिटरी में चली जाती है। अब कॉन्सेप्ट लेवल पे देखो, इमोशनल कोर प्लस हॉन्टेड सेटअप प्लस साइकोलॉजिकल एंगल का मिक्स काफी प्रॉमिसिंग लगता है। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि फिल्म इस आइडिया को कंसिस्टेंटली पकड़ ही नहीं पाती। अब परफॉर्मेंस की बात करूँ तो एफर्ट्स दिखता है बट इम्पैक्ट अनइवन है। एंड सबसे पहले बात करते हैं प्रभास की। प्रभास का ये हैप्पी गो लकी कॉमिक अवतार काफी टाइम बाद देखने को मिलता है। उसकी बॉडी लैंग्वेज रिलैक्स है, कुछ सीन्स में टाइमिंग जेन्युइनली काम करती है एंड हॉस्पिटल सीक्वेंस में इमोशनल डेप्थ भी दिखती है। लेकिन इशू ये है, ये परफॉर्मेंस एक फ्लो में नहीं चलती। कहीं वो फन है, कहीं फ्लैट और कहीं बिल्कुल आउट ऑफ प्लेस लगती है। संजय दत्त एक स्ट्रॉन्ग साइकोलॉजिकल रोल में दिखते हैं। जब भी उनका माइंड गेम एंगल फोकस में आता है फिल्म थोड़ी इंटरेस्टिंग हो जाती है, बट सैडली उनका कैरेक्टर पूरी तरह एक्सप्लोर ही नहीं हो पाता है। जरीना वहाब अपनी लिमिटेड स्क्रीन प्रेजेंस में इमोशनल वेट ले आती हैं। दादी पोती का बॉन्ड फिल्म का सबसे जेन्युइन एलिमेंट है। बाकी की हीरोइंस मालविका मोहनन, निधि अग्रवाल और रिद्धि कुमार ऑनेस्टली ज्यादा कुछ कर ही नहीं पाती। रोल्स अंडररिटन है, ज्यादातर ग्लैमर और नैन सुख तक ही सीमित रह जाते। डायरेक्टर मूर्ति का कोर आइडिया इंटरेस्टिंग है, हॉरर का हिप्नोटिज्म, फैंटेसी और फोकलर के साथ ब्लेंड करना। ऑन पेपर ये चंदा मामा स्टाइल कहानी लगती है, बट स्क्रीन पे राइटिंग स्कैटर्ड हो जाती है। फर्स्ट हाफ फिलर लगता है, सॉन्ग्स, रोमांस, कॉमेडी सब आता है, बट कहानी रुक रुक के चलती है। हॉरर का टेंशन कभी प्रॉपर्ली बिल्ड ही नहीं होता। कैरेक्टर्स खुद रिलैक्स लगते हैं तो ऑडियंस का डर नेचुरली जीरो हो जाता है। एंड सेकेंड हाफ में कुछ अच्छे मूवमेंट्स आते हैं, स्पेशली क्लाइमेक्स से पहले का हॉस्पिटल पोर्शन और फाइनल माइंड गेम, पर तब तक डैमेज हो चुका है। म्यूजिक डायरेक्टर थम्मन का बैकग्राउंड स्कोर फिल्म का सबसे बड़ा डिसअपॉइंटमेंट है। लाउडनेस को इम्पैक्ट समझ लिया गया है तो सीन्स को इनहेंस करने की बजाय थका देते हैं। वीएफएक्स इनकंसिस्टेंट है, कहीं डिसेंट कहीं क्लियरली आर्टिफिशियल। एडिटिंग और टाइट हो सकती थी, रन टाइम को कंट्रोल ही नहीं किया गया है। अब बात करूँ कुछ पॉजिटिव्स की, तो अगर पॉजिटिव की बात करूँ तो प्रभास का कॉमेडी ट्राई करना फ्रेश लगता है और कुछ सीन्स में जेन्युइनली स्माइल आ जाती है। जरीना वहाब का इमोशनल ट्रैक कहीं कहीं कनेक्ट करता है। संजय दत्त का साइकोलॉजिकल एंगल जब फोकस में आता है तो फिल्म अलाइव लगती है और क्लाइमेक्स के लास्ट 15-20 मिनट थोड़ा मोमेंटम वापस लाते हैं। नेगेटिव, और अब सच सुनो, लेकिन सच ये है कि राइटिंग आउटडेटेड और डिसजॉइंटेड है। हॉरर कभी स्कैरी बनता ही नहीं, कॉमेडी ज्यादातर रूटीन रहती है। 3 हीरोइन स्टोरी को पुश करने के बजाय स्लो कर देती हैं। सॉन्ग स्पेशली नाचे नाचे सस्पेंस को तोड़ देते हैं और फिल्म की एक्सेसिव लेंथ और वीकनेस को और एम्पलीफाई कर देते हैं। सो ओवरऑल राजा साहब एक ऐसी हॉरर फैंटेसी है जो बिट्स एंड पीसेस में काम करती है, बट कभी एक सॉलिड फिल्म बन ही नहीं पाती। ये ना प्रॉपर कॉमेडी बन पाती है, ना इफेक्टिव हॉरर और ना ही फुली एंगेजिंग फैंटेसी। प्रभास फैंस के लिए क्यूरियोसिटी वॉच हो सकती है, लेकिन अगर आप टाइट स्टोरी लाइन और जेन्युइनली थ्रिल्स एक्सपेक्ट कर रहे हो तो एक्सपेक्टेशंस को कंट्रोल में रखो। इल्यूजन ग्रैंड थी, एग्जीक्यूशन वीक निकला। एंड हाँ, अगर अपना फिल्म देख ली है तो कमेंट्स में बताओ कैसी लगी राजा साहब, एंटरटेनर या मिस फायर। सो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।